फील हुआ नीचे तक? यहाँ तक आया आज। यस। हल्का सा हेलो अंकल, हेलो। कैसा है आपको अभी दर्द में? अभी फ़र्क है मैडम। आपको लो बैक पेन था? हाँ, लोग पेन था। कितने सिटिंग लिए आपने 3 लिया। और कितना आपको रिलीफ हो गया पेन में? पेन में 80% रिलीफ हो गया मुझे। और एसिडिटी का भी प्रॉब्लम था आपको? एसिडिटी में भी मुझे 70% प्लस हो गया, ओके रिलीफ हुआ है। ओके अंकल, थैंक यू सो मच।